एलो फ्रेंड, I am Divya and welcome to my channel तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये मेकप लो जो की मैंने किया है सिर्फ पाच मेकप प्रोड़क्ट यूज़ करके जो हर किसी की घर में एवेलेबल होगे चलो देखते हैं तो मैं सबसे पहले यूज़ कर रही हूँ फेरन लवली की बीबी क्रीम जो की मिलती है सिर्फ फोटिफाइव रूपेज में इसे हम अच्छी कॉंटिटी में एपलाई करेंगे क्योंकि हमें अच्छा कवर चाहिए तो अच्छे कॉंटिटी में एपलाई करना ज़रूरी है इस क्रीम की शेयर ओप्शन अवेलेबल नहीं है पर जो भी है वो ठीक है आपका स्केंटोन अगर मेरे जैसा हो तो आपके लिए चल जाएगा इसे हम हाथ से ब्लेंड करेंगे आप ब्लेंडर का भी यूज़ कर सकते हो पर हाथ से भी ये इदिली ब्लेंड हो जाएगा हम इसे नेक पे भी अपलाई करेंगे और अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे देख सकते आप ये बैस तैयार हो गया अब हम इस पे लगाएंगे ये पॉंड की टैलकम पाउडर जो हर किसी के घर पे अवेलेबल होती है और ब्रश की मदद से हम इसे लगा लेंगे एकसे पाउडर हटा के हम आईस के नीचे और पूरे फेस को कवर कर लेंगे कुछ इस तरीके से देखिए ये हो गया मरबेस रेडी इसके बाद हम अपलाई करेंगे काजल तो काजल हम सिर्फ आईस पे नहीं इससे हम एब्रोज भी फिल करेंगे अब ब्रश के अलावा जो कॉटन के बर्स आते हैं उसका इस्तमाल करके भी एब्रोज फिल कर सकते है तो हम दोने एब्रोज फिल कर लेंगे तो ये हो गए हमारी एब्रोज फिल इसके बाद हम अपलाई करेंगे काजल काजल को हम लोवर लैश लेन और अपर लैश लेन दोनों पे अपलाई कर लेंगे मैंने यहाँ यूज किया है बेला वुस्ते का ब्लैक आइकोनिक काजल जोके 2-in-1 है इससे हम काजल भी लगा सकते हैं और लाइनर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और इससे हम ब्लैक स्मोकी आइज भी क्रियेट कर सकते हैं मैं सभी प्रोड़क का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी अब मैं लिप्स्टिक लगाऊंगी जो है बेला वुस्टे का लिप क्रियान शेर नंबर 01 जोकी न्यूड कलर है और यह मेरा सबसे फेवरिट कलर है यह मैं सबसे ज्यादा अपले करती हूँ तो यह लगा लिया हमने लिप्स पे और इसे हम थोड़ा सा चीक्स पे भी लगा लेंगे तो यह हो गया हमारा ब्लश इसके बाद हम अप्लाई करेंगे लाइनर तो मैं बहुत ही पतला लाइनर अप्लाई करूँगी बहुत ही थीन लाइन में अप्लाई की है आपको जिसा पसंद है आप इसा लगा सकते है यह हो गया मेरा मेकप रेडी अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मेरा वीडियो शेर भी ज़रूर करते का लगाइब